Today, altitude. Altitude of a triangle. क्या है ये एल्टीट्यूड? तो द परपेंडिकुलर फ्रॉम किसी का माइक म्यूट नहीं है, म्यूट कर लीजिए माइक। परपेंडिकुलर फ्रॉम ए वर्टेक्स टू इट्स ऑपोजिट साइड इज कॉल्ड perpendicular from a vertex to its opposite side is called altitude of the triangle. ए कौन है रे, कौन कौन इतना बात कर रहा है? ABC is a triangle perpendicular from vertex A to its opposite side BC. A से BC पर जो perpendicular draw करेंगे, suppose AM is perpendicular from vertex A to side BC, then AM is called altitude. From vertex B, perpendicular drawn from vertex B to opposite side AC. BN is altitude. From vertex C, perpendicular drawn from vertex C to its opposite side AB. That is a CQ. The CQ is altitude. Here AM perpendicular BC, here BN perpendicular AC, and here CQ perpendicular AB. AM, BN and CQ are called altitudes of triangle, called altitudes of triangle. ये सारे altitudes हैं triangle के।
अब दूसरी बात देखते हैं, ये सारे बीच में क्लास में गुड आफ्टरनून करना जरूरी है, क्लास में पढ़ाई हो रही है तब बीच में इन करके गुड आफ्टरनून वेटिंग रूम में डाल देंगे, दो चला गया है ना फहाद आरिया वेटिंग रूम में है, तुमको भी डाल देंगे वेटिंग रूम में, जिसका माइक रहेगा अनम्यूट उसको वेटिंग रूम में डाल देंगे। हम यहाँ देख रहे हैं ऑल थ्री एल्टीट्यूड्स मीट इन ए पॉइंट, यानी हम कहेंगे एल्टीट्यूड्स ऑफ ए ट्रायंगल आर कंकरेंट, एक पॉइंट पर मिलते हैं आर कंकरेंट। एल्टीट्यूड का क्या है, तो एल्टीट्यूड्स ऑफ ए ट्रायंगल आर कंकरेंट, एल्टीट्यूड्स ऑफ ए ट्रायंगल आर कंकरेंट, यह है प्रॉपर्टी ऑफ एल्टीट्यूड। अब आते हैं इसमें ऑर्थो सेंटर, क्या है ऑर्थो सेंटर, कहता पॉइंट ऑफ कंकरेंसी ऑफ एल्टीट्यूड्स, जहां तीनों एल्टीट्यूड मिलते हैं पॉइंट ऑफ कंकरेंसी ऑफ एल्टीट्यूड्स इज कॉल्ड ऑर्थो सेंटर ऑफ ट्रायंगल। पॉइंट ऑफ कंकरेंसी ऑफ एल्टीट्यूड्स प्लूरल, यस एल्टीट्यूड्स इज कॉल्ड ऑर्थो सेंटर ऑफ द ट्रायंगल। It is the definition of ortho center. Point of concurrency of altitudes is called ortho center of the triangle. अब आइए इसका प्रॉपर्टी क्या है, ऑर्थो सेंटर का प्रॉपर्टी क्या है, तो कहता है ऑर्थो सेंटर में ला इनसाइड आउटसाइड द ट्रायंगल। प्रॉपर्टी ऑर्थो सेंटर मे लाय इनसाइड आउटसाइड और आउटसाइड द ट्रायंगल इट डिपेंड्स ऑन ट्रायंगल, यह ट्रायंगल पर निर्भर करता है। इफ ट्रायंगल इज एक्यूट ऑर्थो सेंटर में लाय इनसाइड द ट्रायंगल, इट इज डिनोटेड बाय ओ, ऑर्थो सेंटर का पहला ओ पहला लेटर है, इट इज डिनोटेड बाय ओ। इट इज डिनोटेड बाय ओ, ऑर्थो सेंटर को हम ओ से डिनोट करेंगे। इफ ट्रायंगल इज एक्यूट
torso center lie in the interior of the triangle. If triangle is obtuse, if triangle is obtuse, also center lie in the exterior of the triangle. If triangle is acute, also center lie in the interior of triangle. If triangle is obtuse, also center lie in the exterior of the triangle. If triangle is right, triangle agar right hai, ortho center lie at the right vertex. Ye right vertex jahan hai, ye angle 90 degree hai, right triangle hai, ye angle 90 degree hai. Yahi par ortho center hoga. Ye right vertex is the ortho center. If triangle is right, right vertex is the ortho center. Triangle is right, in the right triangle, right vertex is the ortho center. Ab aaiye aur kuch dekhna hai iska. If triangle is isosceles, in this triangle, this side is equal to this side, it is isosceles triangle. So, altitudes on the equal sides, each side per e altitude, each side per e altitude. Altitudes on the equal side, ye altitude or ye altitude, dono altitude equal honge. In isosceles triangle, altitudes on equal sides are equal. If triangle is equilateral, if triangle is equilateral, yadi triangle equilateral hai, tino side equal hai, equilateral triangle. So all the altitudes are equal. All the altitudes are equal. तीनों एल्टीट्यूड जो होंगे वह एक समान होगा. ऑल द एल्टीट्यूड्स आर इक्वल. यह एल्टीट्यूड और यह एल्टीट्यूड, तीनों एल्टीट्यूड इक्वल होंगे. इन इक्विलैटरल ट्रायंगल ऑल थ्री एल्टीट्यूड्स आर इक्वल. इन आइसोसेलस ट्रायंगल एल्टीट्यूड्स ऑन इक्वल साइड्स आर इक्वल. ये इसका है. अब इस पर आते हैं, वर्कशीट देखते हैं. हमरे में है पेज 159 वर्कशीट 6. पेज 159 हो सकता आप में पेज दूसरा हो. वर्कशीट 6 आज के बाद से फिर ये दोनों कभी बात नहीं करेगा.
पता है एन एल्टीट्यूड ऑफ ए ट्रायंगल इज ए डैश फ्रॉम ए वर्टेक्स टू द अपोजिट साइड एन एल्टीट्यूड ऑफ ए ट्रायंगल इज ए परपेंडिकुलर फ्रॉम ए वर्टेक्स टू द अपोजिट साइड। यह दूसरा जो फिल इन द ब्लैंक्स है ये गलत है, दूसरा फिल इन ब्लैंक्स नहीं होना चाहिए। इसका आंसर वैसे बुक में लिख दिया है, एन एल्टीट्यूड ऑफ ए ट्रायंगल इज ए लाइन सेगमेंट, एल्टीट्यूड लाइन सेगमेंट नहीं होता है, ये गलत है। एल्टीट्यूड लाइन सेगमेंट नहीं होता है, लाइन सेगमेंट होता है जब दो पॉइंट को ज्वाइन करते हैं तो उसको लाइन सेगमेंट कहते हैं। यहाँ तो एक पॉइंट दिया हुआ है उससे परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, यह रे हो गया। यह पॉइंट दिया हुआ है, देखिए यहां ध्यान से, एल्टीट्यूड ड्रॉ करना है तो ये पॉइंट दिया हुआ है, यहां से अपोजिट साइड पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है, इस साइड पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है, तो यहां से इस साइड पर परपेंडिकुलर ड्रॉ किए, इट इज रे, इट इज रे। इसमें एक ही पॉइंट फिक्स है, दूसरा पॉइंट फिक्स नहीं है, इट इज नॉट ए लाइन सेगमेंट। आंसर में दे दिया लाइन सेगमेंट, चलिए कोई दिक्कत नहीं है। एन एल्टीट्यूड ऑफ ए ट्रायंगल इज ए लाइन सेगमेंट फ्रॉम ए वर्टेक्स टू वर्टेक्स परपेंडिकुलर टू अपोजिट साइड, तो आप में जैसे दिया है वैसे ही हम बना देते हैं, लेकिन यह गलत है। लाइन सेगमेंट an altitude of a triangle is a line segment from a vertex perpendicular to the opposite side. Perpendicular to the opposite side, यानी पहले स्थान पर यह line segment और दूसरे स्थान पर यह perpendicular, जबकि really होना चाहिए पहले स्थान पर perpendicular और दूसरा स्थान कुछ नहीं। चलिए क्वेश्चन नंबर टू, वन का टू, टू कहता है द पॉइंट ऑफ कंकरेंस, यहां भी गलती लिखा हुआ है, पॉइंट ऑफ कंकरेंसी, कंकरेंस जहां लिखा हुआ है उसको बनाइए, ठीक कीजिए, द पॉइंट ऑफ कंकरेंसी ऑफ द एल्टीट्यूड्स ऑफ ए ट्रायंगल इज कॉल्ड इट्स ऑर्थो सेंटर, इज कॉल्ड इट्स ऑर्थो सेंटर। इज कॉल्ड इट्स ऑर्थो सेंटर, सेकेंड में इस खाली स्थान में ऑर्थो सेंटर। थर्ड, वन का थ्री, इन ए राइट ट्रायंगल द ऑर्थो सेंटर इज एट राइट वर्टेक्स, अभी जस्ट दिख रहा है ये, इन ए राइट ट्रायंगल ऑर्थो सेंटर इज एट राइट वर्टेक्स, राइट वर्टेक्स। फोर्थ, द एल्टीट्यूड ड्रॉन ऑन इक्वल साइड्स ऑफ एन आइसोसेलीज ट्रायंगल आर इक्वल, अभी जस्ट बतलाया है, यदि ट्रायंगल आइसोसेलीज है तो इक्वल साइड पर एल्टीट्यूड जो होंगे वह इक्वल होंगे, आर इक्वल। द एल्टीट्यूड्स ड्रॉन ऑन इक्वल साइड ऑफ एन आइसोसेलीज ट्रायंगल आर इक्वल। फिफ्थ, फिफ्थ कहता है द थ्री एल्टीट्यूड्स ऑफ एन इक्विलेटरल ट्रायंगल आर इक्वल, इक्विलेटरल ट्रायंगल के तीनों एल्टीट्यूड इक्वल होते हैं, द एल्टीट्यूड्स ऑफ एन इक्विलेटरल ट्रायंगल आर इक्वल। बस केवल जो खाली स्थान पर जो वर्ड भरा जाएगा वो वर्ड लिखे उसको अंडरलाइन कर देंगे तो आंसर हो जाएगा, पूरा सेंटेंस लिखने की जरूरत नहीं है। अब हम आते हैं परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, परपेंडिकुलर और बाइसेक्टर इसके बारे में, तब आएंगे सर्कम सेंटर।
perpendicular a bisector. देखिए ये कोई लाइन है इस पर अगर हम परपेंडिकुलर डालें तो कई परपेंडिकुलर से डाले जाएंगे there are so many perpendiculars drawn on a line एक लाइन पर कई परपेंडिकुलर्स होंगे there are so many lines perpendicular to a given line एक लाइन पर कितने perpendiculars होंगे अब है यदि यह लाइन इस लाइन पर perpendicular है एंड यह एंगल 90 डिग्री है तो लाइन हम कहेंगे लाइन L इज perpendicular to M L इज perpendicular to M ऐसे बोलेंगे अब यहां परपेंडिकुलर बाइसेक्टर देखना है बाइसेक्ट भी करेगा बाइसेक्ट का मतलब इक्वल दो भागों में बांटना तो लाइन को कोई नहीं बांट सकता है इक्वल पार्ट में लाइन तो इनफिनिट तक जाता है तो बाइसेक्ट जब कभी भी होगा तो सेगमेंट को बाइसेक्ट किया जाता है लाइन कभी भी बाइसेक्ट नहीं होगा लाइन कांट बी बाइसेक्टेड सेगमेंट लाइन सेगमेंट कैन बी बाइसेक्टेड लाइन सेगमेंट को बाइसेक्ट किया जा सकता है तो यह सेगमेंट है यह लाइन सेगमेंट है ए बी इज ए लाइन सेगमेंट सी इज इट्स मिड पॉइंट ए लाइन परपेंडिकुलर टू ए बी एंड पासिंग फ्रॉम सी ए लाइन ये सेगमेंट नहीं ये लाइन ए लाइन इट इज ए लाइन इट इज ए लाइन सपोज दिस इट इज ए लाइन एल पासिंग फ्रॉम मिड पॉइंट ऑफ ए बी एंड परपेंडिकुलर टू ए बी परपेंडिकुलर टू ए बी देन एल इज कॉल्ड परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ ए बी फिर से देखिए यह क्या है लाइन है सेगमेंट नहीं है ए लाइन पासिंग फ्रॉम मिड पॉइंट ऑफ सेगमेंट ए बी एंड परपेंडिकुलर टू सेगमेंट ए बी देन दिस लाइन इज कॉल्ड परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ ए बी तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का डेफिनेशन क्या हो गया देखिए ए लाइन A line passing from midpoint of a line segment A line passing from midpoint of a line segment, एक line segment के midpoint से pass करने वाला line और क्या? And perpendicular to that line segment is called perpendicular bisector. And perpendicular. To the line segment, perpendicular to the line segment, is called perpendicular bisector. Kiska? Perpendicular bisector. किसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर किसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर इस लाइन सेगमेंट का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर इज कॉल्ड परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ लाइन सेगमेंट ऑफ
that line segment of that line segment. उस लाइन सेगमेंट का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कहलाएगा। जैसे यहां पर देखिए, यह एक लाइन सेगमेंट है PQ, PQ इज अ लाइन सेगमेंट, M इज द मिड पॉइंट ऑफ PQ, ए लाइन, यह लाइन है, यह लाइन सेगमेंट है PQ, यह लाइन है N, कुछ भी N, लाइन को स्मॉल अल्फाबेट से, N इज अ लाइन, N इज अ लाइन पासिंग फ्रॉम मिड पॉइंट ऑफ PQ, PQ के मिड पॉइंट से पास कर रहा है, एंड एंड परपेंडिकुलर टू PQ, PQ पर परपेंडिकुलर भी है, देन N इज कॉल्ड, N इज कॉल्ड परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ PQ, PQ का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कहलाएगा। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर लाइन सेगमेंट नहीं है, लाइन है, याद रखेंगे, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर इज अ लाइन, नॉट लाइन सेगमेंट। यहां पर देखिए, ए लाइन, लाइन सेगमेंट नहीं लिखे, ए लाइन पासिंग फ्रॉम मिड पॉइंट ऑफ द लाइन सेगमेंट एंड परपेंडिकुलर टू द लाइन सेगमेंट इज कॉल्ड परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ दैट लाइन सेगमेंट। हाँ, हेलो फहाद एंड रिया, आर यू लिसनिंग मी? आर यू लिसनिंग मी? फिर माइक अनम्यूट है।